गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, योर कंचनवाला मैम इज बैक विद अ न्यू चैप्टर द मैजिक गार्डन। बिफोर वी स्टार्ट लेट मी गिव यू समरी ऑफ द स्टोरी। द मैजिक गार्डन टेल्स अस अबाउट द डिफरेंट फ्लावर्स, गार्डनर्स एंड द फेयरीज ऑफ द मैजिक गार्डन। द गार्डन वॉज इन द स्कूल प्ले ग्राउंड, इट वॉज वेरी प्रिटी। द लिटिल स्टूडेंट्स ऑफ द स्कूल वर टेक केयर ऑफ द गार्डन। आर द फ्लावर्स, बर्ड्स एंड द फेयरीज लव्ड ईच अदर। Let me read the story for you. The magic garden was in a school playground. It was very pretty. Sunflowers and roses stood high against the wall. There were also marigold, poppies and pansies. Magic garden school ke khel ke maidan mein tha. Ve bahut hi sundar tha. Usme sunflowers aur roses deewar ke sahare khade the. Wahan par marigolds, poppies and pansies flowers bhi the. बेटा ये मैरीगोल्ड, पॉपीज और पेंसिल जो है ना, ये फ्लावर्स के नेम है। द सनशाइन फेल ऑन दिस गार्डन मोर देन ऑन एनी अदर एंड द फ्लावर्स डांस्ड एंड सैंग हैप्पीली। दे सेड टू वन अनदर, वी हैव हंड्रेड्स ऑफ लिटिल गार्डनर्स, दे वर द चिल्ड्रन फ्रॉम द स्कूल। इस गार्डन में सूरज की रोशनी स्कूल के किसी भी दूसरे भाग से ज़्यादा पड़ती थी और फूल जो थे वो खुशी से नाचते गाते थे। वे एक दूसरे से कहते थे कि हमारे पास सैकड़ों माली हैं, वे स्कूल के बच्चे हैं। मीन्स इस गार्डन की देखभाल स्कूल के स्टूडेंट्स करते थे। वन सनी मॉर्निंग द फ्लावर्स वर टॉकिंग टू द बर्ड्स, आई लव ऑल द चिल्ड्रन बट आई लव द डियर लिटिल वंस मोस्ट ऑफ ऑल, सेड द पॉपी। आई लाइक देम टू ब्रिंग देयर वाटरिंग कैंस एंड वाटर माई थर्स्टी रूट्स। Yes, said the marigolds, the boys are good to us too, they dig the ground so well. एक दिन धूप वाली सुबह में फूल पक्षियों से बातें कर रहे थे। पॉपी ने कहा कि मैं सब बच्चों से बहुत प्यार करता हूँ, पर जो छोटे वाले बच्चे हैं उनसे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ। मैं उनसे प्यार इसलिए करता हूँ क्योंकि वे अपनी पानी की केन्स लाते हैं और मेरी प्यासी जड़ों को पानी देते हैं। मैरीगोल्ड कहता है कि लड़के भी बहुत अच्छे हैं, ये मैदान को बहुत अच्छे से खोदते हैं। वी लव द लिटिल चिल्ड्रन, सेड अ टाइनी बर्ड, दे आर काइंड एंड दे ब्रिंग ब्रेड फॉर अस। ऑल द फ्लावर्स सेड, वी मस्ट वर्क हार्ड टू मेक आवर ड्रेसेस वेरी प्रिटी फॉर द चिल्ड्रन विल बी हियर सून। छोटे से पक्षी ने कहा कि हम छोटे बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, वे बहुत दयालु हैं और हमारे लिए ब्रेड लाते हैं। मीन्स बच्चे गार्डन के साथ साथ पक्षियों की भी केयर करते हैं। सारे फूल कहते हैं कि हमें अपनी ड्रेसेस को सुंदर बनाने के लिए सख्त मेहनत करनी होगी क्योंकि बच्चे जल्दी ही आने वाले हैं। मीन्स फूल बच्चों को खुश करने के लिए अच्छे दिखना चाहते हैं। द सन सेड, आई विल हेल्प यू आल्सो, फॉर नथिंग प्लीज मी बेटर दैन टू सी द चिल्ड्रन रनिंग अबाउट इन द गोल्डन सनशाइन। सडनली द चिल्ड्रन केम आउट लाफिंग एंड सिंगिंग एंड द फ्लावर्स स्टॉप देयर सॉन्ग्स टू लिसन टू दैम। सूरज कहता है कि मैं भी तुम्हारी मदद करूँगा क्योंकि बच्चों को सुनहरी धूप में दौड़ते देखने से ज़्यादा खुशी मुझे और कोई बात नहीं देती। मीन्स सूरज भी बच्चों को खेलते देखकर खुश होता है। अचानक बच्चे हंसते गाते हुए आ जाते हैं और फूल बच्चों को सुनने के लिए अपना गाना बंद कर देते हैं। ओ लुक एट द टाल सनफ्लावर, सेड वन चाइल्ड एंड द सनफ्लावर लिफ्टेड इट्स हेड वेरी प्राउडली। अनदर चाइल्ड सेड, आई लव द मैरीगोल्ड इन इट्स गोल्डन ड्रेस, द मैरीगोल्ड स्माइल्ड हैप्पीली। एक बच्चा कहता है कि इस लंबे से सनफ्लावर को देखो, और सनफ्लावर खुश होकर अपना सिर और ऊंचा उठा लेता है। दूसरा बच्चा कहता है कि मुझे मैरीगोल्ड उसकी सुनहरी ड्रेस में बहुत अच्छा लगता है, मैरीगोल्ड खुशी से मुस्कुराने लगता है। इट वॉज इंडीड अ मैजिक गार्डन बिकॉज इट हैज़ फेरीज टू। They danced and sang sweet songs which only the children could hear. वह एक जादुई गार्डन था क्योंकि उसमें परियां भी थीं, वे नाचती गाती थीं जिन्हें सिर्फ बच्चे ही सुन सकते थे।
After a time, the fairies came out dancing and talked with the children. Their dresses were made of flowers and their wings of sunshine. थोड़ी देर बाद परियां नाचती हुई आईं और बच्चों से बात की. उनकी ड्रेसेस फूलों से बनी थी और उनके पंख सूरज की रोशनी से बने थे. The magic garden was quiet that night. The flowers and birds were asleep and dreaming of the next day when the children would come again. उस रात मैजिक गार्डन बहुत शांत था. फूल और पक्षी सोए हुए थे और सपने देख रहे थे कि अगले दिन फिर से बच्चे आएंगे. आई होप यू अंडरस्टूड द चैप्टर. इट्स होमवर्क टाइम. रीड दिस चैप्टर अगेन एंड राइट न्यू वर्ड्स फ्रॉम पेज नंबर 6. थैंक यू.